हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल नेचर एंड एनिमल विद शेख अतीक। दोस्तों, आज का वीडियो का टॉपिक है स्टॉप सुपरस्टिशन, ब्लैक कैट, काली बिल्ली। जी हाँ, काली बिल्ली सुनते ही हम सभी के मन में कुछ ख्याल आना शुरू हो जाते हैं, जैसे कुछ इस तरह से। काली बिल्ली को नकारात्मक ऊर्जा का प्रतीक माना गया है। लोग बिल्लियों को देखते ही डरने लगते हैं और घर में आ जाए तो सोचने लगते हैं कि कहीं हमारे घर में नकारात्मक ऊर्जा तो नहीं है। माना जाता है कि पॉजिटिव एनर्जी का नाश करती है बिल्ली। दोस्तों, प्लीज आज से अभी से स्टॉप करें इस किस्म की सुपरस्टिशन को, क्योंकि काली बिल्ली बहुत ही रेयर एंड अनकॉमन ब्रीड है एंड डे बाय डे इनकी नस्ल कम होते जा रही है। कारण सिर्फ और सिर्फ हमारे नफरत के वजह से। वीडियो में जो आप काली बिल्ली देख रहे हैं, ये एक मेल कैट है एंड ये एक ब्लैक बॉम्बे कैट नस्ल की है। ब्लैक बॉम्बे कैट्स बहुत ही रेयर होती हैं, हजारों में एक होती है। पूरी ब्लैक एंड येलो आइज से इनकी पहचान है। मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस बहुत ही अच्छा रहा इस कैट के साथ। ये स्ट्रीट कैट काफ़ी फ्रेंडली एंड लविंग नेचर की थी। तो दोस्तों, चलिए हम सब आज से अपना नज़रिया बदलते हैं एंड इन्हें अपना सपोर्ट एंड ढेर सारा प्यार देते हैं। बाय फॉर नाउ।